अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर जुनेद है और मैं चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूँ। सर्दियों का मौसम है, बहुत से पेरेंट्स ने मुझे कहा है कि खांसी, नज़ला, जुकाम, बुखार के मतलब ज़रूर बात कीजिए और उन कंप्लेंट्स में से भी खांसी जो है वो सबसे ज़्यादा ऐसी परेशानी वाली चीज़ है जो वालिदैन जिसकी वजह से परेशान होते हैं। खांसी से मुतालिक मैं ये बताता चलूँ कि खांसी की बच्चों में बहुत सी वजूहात हैं। बच्चे को अगर ब्रोंकोलाइटिस हो तब भी खांसी होती है, निमोनिया हो तब भी खांसी होती है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो तब भी खांसी होती है, बच्चे को एलर्जी हो तब भी खांसी होती है, और बच्चे को कॉमन कोल्ड हो तब भी खांसी होती है। इसके अलावा कोई वायरल इन्फेक्शन हो उसमें भी खांसी होती है। और पाकिस्तान में एक और चीज़ बड़ी कॉमन है, वो है टीबी। टीबी के मरीजों में भी खांसी होती है। सो खांसी की एग्जैक्ट वजह देखनी बड़ी ज़रूरी है। बहुत से पेरेंट्स ये करते हैं कि बच्चों को खांसी जब होती है तो बस खांसी का शरबत देते रहते हैं, ये नहीं देखते कि बच्चे को खांसी की एक्चुअल रीज़न क्या है। तो until and unless you don't treat the actual reason of the cough will not settle completely. Sometimes खांसी खुश्क होती है और समटाइम्स उसमें बलगम होता है। छोटे बच्चों में बराह करम खांसी का शरबत ना दीजिए, ना दें, क्योंकि छोटे जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं वो उनमें खांसी की शरबत वो टॉलरेट नहीं करते, बाज़ औक़ात उनसे गनुदगी हो जाती है और परेशानी का बायस बन जाता है। खांसी के लिए ये देखना ज़रूरी होता है कि साथ में सांस कैसा है। क्या इस बच्चे को खांसी के साथ सांस लेने में भी मुश्किल हो रही है? अगर सांस लेने में मुश्किल हो रही है तो फिर डॉक्टर ये देखता है कि जो सांस है क्या उसमें सीटी की आवाज़ आ रही है या उसमें क्रैक्स आ रहे हैं। अगर सांस में सीटी की आवाज़ आ रही है तो उस केस में बच्चे को नेबुलाइज कराना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। नेबुलाइजेशन से बच्चे को फ़र्क पड़ता है। अगर सीटी की आवाज़ नहीं है, चेस्ट में क्रैक्स हैं, तो फिर वो निमोनिया भी हो सकता है। फिर उसको निमोनिया की लाइन्स में ट्रीट करते हैं। सीटी की आवाज़ जो होती है उसको हमारी ज़ुबान में वीज़ कहा जाता है, मेडिकल टर्मिनोलॉजी में वीज़ कहा जाता है। खांसी के साथ ये देखना ज़रूरी होता है कि क्या बच्चे का नाक बंद तो नहीं है। अगर नाक बंद है तो फिर बच्चे का नाक खोलना भी बहुत ज़रूरी होता है, अदरवाइज उसको फीड करने में प्रॉब्लम होगा। पेरेंट्स से पूछते हैं कि क्या ऐसे स्टेप्स लें कि बच्चे को बार बार खांसी, नज़ला, जुकाम ना हो। तो उसके लिए ये ज़रूरी है कि आप कमरे की इन्वायरमेंट को वार्म रखें और ह्यूमिड रखें। रात के टाइम खास तौर पर ह्यूमिड रखने का तरीका एक ये है कि स्टीमर आजकल मिलते हैं, यू कैन प्रोड्यूस द स्टीम बाय यूजिंग अ स्टीमर। और अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो एक सिंपल सा तरीका ये है कि आप कमरे में हीटर या चूल्हे पे पतीली रख दें, उसमें पानी रखें, उसकी भाप बनने दें और वो स्टीम आप रात के टाइम कमरे में जमा रखें, तो दैट विल मेक योर रूम ह्यूमिड एंड वार्म। सेकेंडली, बच्चे को डस्ट से बचाएं, पोलन से बचाएं, कोल्ड एयर से बचाएं, ठंडे या पानी से बचाएं, बहुत ठंडी आइसक्रीम से बचाएं। सो इन चीज़ों से आप खट्टी चीज़ से बचाएं। तो इन चीज़ों इफ यू विल हैव अ चेक ऑन दीज थिंग्स तो बच्चे की जो बार बार कफिंग वाली एपिसोड है वो कम हो जाएंगी। और उसके बाद फिर एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, वो ये है कि एक होती है फ्लू वैक्सीनेशन, जो कि वैक्सीग्रिप के नाम से भी आती है, इन्फ्लुएंजा के नाम से भी आती है। 1 साल से बड़े बच्चे में आप सर्दियों से पहले हर साल फ्लू वैक्सीनेशन कर सकते हैं। बुक्स में उसकी 2 लिखी हैं, 2 डोजेज लिखी हैं। पहले 1 डोज लगा के आपको 1 मंथ के बाद दूसरी डोज लगानी होती है। बट यूजली मैंने देखा है कि अगर 1 डोज भी लग जाए तो 50% जो है रिकरेंट कफिंग एपिसोड, जो बार बार खांसी, नज़ला, जुकाम वाली एपिसोड्स हैं, वो कम हो जाती हैं। तो आप हर साल सर्दियों से पहले बच्चों को वैक्सीन ज़रूर करवाएं। और बाहर अगर बच्चे ग्राउंड में जाते हैं या पार्क में जाते हैं तो एक और चीज़ जो मैंने बड़ी हेल्पफुल देखी है वो ये कि आप ऐसे बच्चों जिनको बाबा नज़ला, जुकाम, खांसी, बुखार हो रहा है, आप उनको मास्क पहनाएं। तो दैट ऑल्सो रियली हेल्प्स, क्योंकि गार्डन में, प्ले ग्राउंड में, पार्क्स में पोलन बड़े कॉमन हैं ट्रीज के साथ। सो पोलन एलर्जी भी एक वजह है खांसी की। सो आई होप इस वीडियो से आपको फ़ायदा हुआ होगा। इंशाल्लाह आइंदा फिर किसी टॉपिक पर बात करेंगे। थैंक यू सो मच।